मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने स्पीकर को ऑफ कर दिया, फिर गाइस मैं ऑन पर कर रहा हूँ तो गाइस कोई भी यहाँ पर गाइस साउंड नहीं आता है मोबाइल में। यहाँ पर गाइस आज के इस न्यू वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि साउंड क्यों नहीं आ रहा है। यदि गाइस आप भी कोई वीडियो देख रहे हैं और इस वीडियो में गाइस यहाँ पर साउंड आपको देखने को नहीं मिल रहा है, जब भी गाइस यहाँ पर वीडियो प्ले करते हैं तो गाइस साउंड बिल्कुल भी नहीं आता है। इसका सोल्यूशन क्या है गाइस, कैसे गाइस इसका सोल्यूशन आप कर सकते हैं, वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूँ। देखो गाइस यहाँ पर मैं गैलरी में जाता हूँ और गैलरी में जाने के बाद में वीडियो को मैं प्ले करता हूँ। स्पीकर देखो गाइस ऑन कर लिया और स्पीकर में से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। देख लो गाइस, आपको मैं सुना देता हूँ, लेकिन जब कोई आवाज़ ही नहीं आ रही है सुनेगा तो अब तो इसका गाइस सोल्यूशन करने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना है। जैसे मैं आपको बताने वाला हूँ उसको फॉलो कर लेना है, आपका यहाँ पर 100% सोल्व गाइस यहाँ पर ये प्रॉब्लम हो जाने वाला है। तो देखो गाइस यहाँ पर आपको सेटिंग क्या करनी है ये देख लेना है। यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है, सबसे पहले तो सेटिंग के अंदर चले जाना है। जैसे ही सेटिंग के अंदर जाएंगे तो बेसिकली गाइस यहाँ पर आपको नीचे गाइस यहाँ पर आपको आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद में साउंड्स एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में देखो क्या करना है, यहाँ पर आपको ये 3-4 ऑप्शन देखो गाइस यहाँ पर इनेबल दिखाई देंगे। साइलेंट मोड को गाइस सबसे पहले तो हटा देना है। साइलेंट मोड को हटाने के बाद में जो आपका मीडिया का ऑप्शन दे रखा है इसको गाइस यहाँ से आपको फुल गाइस यहाँ से कर देना, जैसे यहाँ पर मैंने फुल कर दिया है। एक गाइस यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है, जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग है, इसको यहाँ पर आपको ऑन करके नहीं रखना है, इसको यहाँ से आपको ऑफ कर देना है। जैसे ही इसको ऑफ कर देंगे तो उसके बाद में गाइस यहाँ पर आपका बैक पे क्लिक करके यहाँ पर आपको एक सेटिंग और कर लेनी है, जो कि मैं आपको बता देता हूँ। डायरेक्ट ऑडियो ट्यूनर, तो इसको गाइस यहाँ से आपको स्मार्ट पे सेट करना है और इसको हैविटीज एंड टोन्स को गाइस यहाँ पर ये सिस्टम हैविटीज ये गाइस यहाँ पर इनेबल कर देना है। और डेलेशन साउंड भी यहाँ पर आपको एंटर कर देना है, यानी कि इसको गाइस इनेबल कर देना और लास्ट में अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है। जैसे ही अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करेंगे तो गाइस 100% ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। साउंड गाइस यहाँ पर आपके मोबाइल में आएगा। तो मैं दिखा देता हूँ, देखो गाइस साउंड यहाँ पर आ रहा नहीं। देख लो गाइस यहाँ पर मैं वीडियो को प्ले कर रहा हूँ और यहाँ पर देखो गाइस साउंड आने लगा है गाइस साउंड। उम्मीद करता हूँ वीडियो को समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।